आज मैं अपने घर पे फोन चला ही रहा था कि ईशांत का कॉल आ गया कि भैया जल्दी से मेरे घर पे आ जाओ, एक टूर्नामेंट से रिलेटेड बात करनी है और साथ में किट बैग का अनबॉक्सिंग भी करना है। तो तुरंत मैं अपने स्कूटी से निकल जाता हूँ ईशांत के घर की ओर और थोड़ी देर बाद सीधे पहुंच जाता हूँ ईशांत के रूम में। और गाइस के रूम में पहुंचते ही मुझे दिख गया इतने सारा क्रिकेट का सामान। तो मैं ईशांत को बोलता हूँ कि भाई तू अपना बैट का कलेक्शन भी दिखा दे। और लिटरली गाइस एक एक करके ईशांत बैट निकालता चला गया। टोटल उसके किट से 6 बैट निकले। फिर इतना सारा ग्लव्स भी उसने रखा हुआ था और इतने सारे जूते भी। हमने पूरी किट के अनबॉक्सिंग का लॉन्ग ब्लॉग बना दिया है, वो देखने के लिए जल्दी से नीचे प्ले बटन पे क्लिक करो और जल्दी से जाकर वीडियो देख लो।